लव नेचर क्ले मास्क जो कि मेरा बहुत ही ज़्यादा फेवरेट है। ये स्पेशली डिज़ाइन किया गया है ऑयली स्किन के लिए। ये इम्प्योरिटीज़ को ख़त्म करता है और आपके अगर फेस के ऊपर कोई भी दाने वगैरह हैं, स्पॉट्स वगैरह हैं, उनको भी दबा देता है। ठीक है, इसके अंदर आप देख सकते हैं कि क्वांटिटी कितनी अच्छी है। इसकी 2 एप्लीकेशन को आप अप्लाई कर सकते हैं। आप लोग ब्रश से अप्लाई कर सकते हैं या अपने फिंगर टिप से भी अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा आप अगर बाउल में डाल लेंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे से आप अपने फेस के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। इसकी 2 एप्लीकेशन आप एक पैक सैशे से बहुत ही ईज़िली इस्तेमाल कर सकते हैं। फेस वॉश करने के बाद आपने सिर्फ टॉवल से टैप करके अपने फेस को ड्राई